हे गाइस, वेलकम टू ड्रॉइड रॉक्स। आज मैं पीसी बिल्ड करूंगा कोर i3 गेमिंग पीसी। और ये पीसी बिल्ड उन सभी व्यूअर्स के लिए 20,000 के आसपास एक गेमिंग पीसी करना चाहते हैं, वो भी i3 के साथ जाना चाहते हैं। तो सही में अगर आपको i3 गेमिंग पीसी करना है 20,000 के आसपास, तो आप इस वीडियो को लास्ट तक देख सकते हैं, जिसमें आप PUBG एंड GTA 5 जैसे गेम को 720 पिक्सल में खेल सकते हैं। अगर आप मेरे चैनल पर पहली बार आए, चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन प्रेस करना ना भूले। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। सबसे फास्ट कंपोनेंट है प्रोसेसर, और इस बार मैंने प्रोसेसर चूज किया है कोर i3 थर्ड जनरेशन, और इसका प्राइस है 4400। आराम से आप अमेजोन पे खरीद सकते हैं। और अगर आप बजट गेमिंग करना चाहते हैं, i3 के साथ जाना चाहते हैं, तो इस प्रोसेसर को कंसीडर कर सकते हैं, जो आपको गेमिंग अच्छा खासा करवा देगा। और अगर इसकी डिटेल्स की बारे में बात करें, यहाँ पर आपको 3 MB कैच मेमोरी मिलता है, 3.3 GHz क्लॉक स्पीड मिलता है, और LGA 1155 सॉकेट के साथ ये प्रोसेसर बैठता है। और इसमें अगर कोर्स एंड थ्रेड्स की बात करें, यहाँ पर आपको 2 कोर्स 4 थ्रेड्स मिलता है, जो आप अच्छा खासा गेमिंग भी कर सकते हैं। और यहाँ पर आपको TDP मिलता है 55 वाट्स का। सो फीचर्स के हिसाब से ये एक बजट प्रोसेसर है, और अच्छा खासा आप गेमिंग भी कर सकते हैं। सेकेंड कंपोनेंट है मम्मी बोर्ड, यानी कि मदरबोर्ड। मैंने यहाँ पर चूज किया है जेब्रोनिक्स कंपनी की तरफ से H61, और इसका प्राइस है 3200 आसपास। आपको अमेजोन पे आराम से मिल जाएगा। और इस मदरबोर्ड की कुछ डिटेल्स के बारे में बात करें, तो यहाँ पर आप ऑल थर्ड जनरेशन इंटेल प्रोसेसर यूज कर पाएंगे इस मदरबोर्ड के साथ। और इस मदरबोर्ड में आपको डुअल चिप मेमोरी सपोर्ट मिलता है। आप इसमें मैक्सिमम 1600 मेगाहर्ट्ज रैम यूज कर सकते हैं, जो कि DDR3 यूज कर पाएंगे। और इस मदरबोर्ड के साथ आपको VGA पोर्ट मिलता है, HDMI पोर्ट मिलता है, 4 2.0 USB पोर्ट मिलता है, 4 SATA पोर्ट मिलता है, एंड 1 PCI एक्सप्रेस स्लॉट भी मिल जाता है। तो प्राइस के हिसाब से बहुत ही अच्छा खासा फीचर्स मिल जाता है इस मदरबोर्ड के साथ। तो मैंने यहाँ पर अमेजोन पर बाकी अदर मदरबोर्ड भी चेक किया है, जिसमें आपको ओवर प्राइस के साथ मिल जाता है, लेकिन इस प्राइस के रेंज में ये एक अच्छा खासा एक मदरबोर्ड है। थर्ड कंपोनेंट है ग्राफिक्स कार्ड, और इस बार मैंने एंट्री लेवल ग्राफिक्स कार्ड चूज किया है। और आप लो सेटिंग पे आराम से 720 पिक्सल गेमिंग कर सकते हैं, और आपको फ्रेम रेट मिलेगा 50 to 60 FPS। और अगर आप 1080 पिक्सल गेमिंग करना चाहते हैं, तो 1080 पिक्सल गेमिंग भी कर सकते हैं, लेकिन आपको फ्रेम रेट मिलेगा 30 FPS। इस ग्राफिक्स का नाम है जोटेक NVIDIA GT 1030 2GB DDR5, और इसका प्राइस है 6300 के आसपास। आप अमेजोन पे चेक कर सकते हैं। अगर आप एक यूट्यूबर है, तो आपके लिए ग्राफिक्स कार्ड हेल्पफुल रह सकता है, क्योंकि अगर आप वनरसर यूज करना चाहेंगे, तो वनरसर से आप वीडियो एडिटिंग आराम से कर सकते हैं, क्योंकि इसका सुडा कोर है 384। फोर्थ कंपोनेंट है रैम, और यहाँ पर आपको 8GB रैम यूज करना है। यहाँ पर आपको 2 स्टिक यूज करना है, 4GB × 4GB। और इस बार मैंने रैम चूज किया है हाइनेस कंपनी की तरफ से, जो कि इसका प्राइस है 1200 के आसपास, यानी कि टोटल प्राइस आपको मिल जाएगा 2400 के आसपास। और इस रैम की फ्रीक्वेंसी है 1600 मेगाहर्ट्ज तक, और ये DDR3 रैम है। अगर आप PUBG से गेम को खेलना चाहते हैं, या कि GTA 5 जैसे गेम को खेलना चाहते हैं, तो 8GB की रैम आपके लिए इनफ रहेगा। तो आप फ्यूचर में रैम को भी बढ़ा सकते हैं, आपके हिसाब से आप कितना रैम यूज करना चाहते हैं। सो गाइस, फिफ्थ कंपोनेंट है हार्ड डिस्क, और हार्ड डिस्क मैंने यहाँ पे चूज किया WD कंपनी की तरफ से ब्लू डिस्क, जो कि हमेशा से सभी पीसी बिल्ड में यूज करता हूँ। और क्योंकि ये हार्ड डिस्क आपको आराम से 3000 के आसपास मिल जाता है, और क्योंकि इसका स्पीड है 7200 RPM, और जो कि आप गेमिंग को स्टोर कर सकते हैं, और यहाँ पे वीडियोस फोटोज जो भी आपका पर्सनल फाइल्स इस पर आराम से स्टोर कर सकते हैं। तो 1 TB स्टोरेज है, जो कि आप इसको यूज कर पाएंगे। 6 नंबर कंपोनेंट है कैबिनेट, तो यहाँ पर मैंने कैबिनेट चूज किया है BBC कंपनी की तरफ से, जो कि एक गेमिंग कैबिनेट है, और जो कि पिछले वाले वीडियो में इसको मैंने चूज किया था। अगर आपका बजट थोड़ा ज़्यादा है, तो आप दूसरे कंपनी के यूज़ कर सकते हैं। तो बजट के हिसाब से मैंने इसको चूज किया है, जिसका प्राइस आपको 2000 के आसपास आराम से मिल जाएगा। इसके फीचर की बात करें, यहाँ पर आपको साइड पैनल मिल जाता है, जो कि आप देख सकते हैं। और सबसे खास बात, यहाँ पर आपको फ्रंट में RGB LED मिलता है, और जिसको आप आपकी कलर के हिसाब से चूज कर सकते हैं। और यहाँ पर देख सकते हैं आप इसको फ्रंट में 2 फैन भी यूज कर सकते हैं। तो बजट के हिसाब से अच्छा खासा एक कैबिनेट है, जिसको आप कंसीडर कर पाएंगे। नेक्स्ट एंड लास्ट कंपोनेंट है SMPS, तो SMPS मैंने यहाँ पर चूज किया है जेब्रोनिक्स कंपनी की तरफ से 450 वाट्स, जो कि एक चीपेस्ट SMPS है। और इस बजट के हिसाब से आपको ये SMPS चूज करना चाहिए। अगर आपके पास प्राइस ज़्यादा है, अगर आपके पास पैसा ज़्यादा है, तो आप दूसरे अदर कंपनी चूज कर सकते हैं, लेकिन मैं रेकमेंड करूंगा अगर आपका टाइट बजट है, तो आप इसको चूज कर सकते हैं, जिसका प्राइस आपको 500 के आसपास आराम से मिल जाएगा। सो गाइस, यहाँ पर मैंने सभी कंपोनेंट्स को चूज कर लिया है। अब बात आती है प्राइस के बारे में, तो यहाँ पर प्राइस को कैलकुलेट कर लेते हैं। तो यहाँ पर आप टोटल प्राइस देख सकते हैं
आराम से 21,000 के आसपास मिल जाता है। जाहिर सी बात है, अगर आप ऑनलाइन परचेस करेंगे सभी कंपोनेंट्स को, आपको ऑनलाइन थोड़ा ज़्यादा प्राइस मिल सकता है। तो अगर इसको आप ऑफलाइन में ट्राई करेंगे तो प्राइस आपको थोड़ा ड्रॉप भी मिल सकता है। सो गाइस, उम्मीद करता हूँ आपको ये पीसी बिल्ड वीडियो पसंद जरूर आ गया है। अगर आपको मेरी पीसी बिल्ड वीडियोस पसंद आते हैं तो मुझे कमेंट करके बोल सकते हैं, क्योंकि फ्यूचर में और भी पीसी बिल्ड बनाने की कोशिश करूंगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए थैंक यू, बाय बाय।